Every year on November 20th, to mark the adoption of the Convention on the Rights of the Child, that is CRC, World Children's Day is celebrated to raise awareness about the pressing issues that the children face so that every child achieves their potential. As we are aware that climate change is real and it is happening as we speak. So amidst our battle against the COVID-19 pandemic, it's extremely important for all of us to come together as a team to combat the consequences of climate change before it gets too late. Through this unique concert today, we bring to you the stories about Sambar, Rasam and the coffee that tell us that the world is going to be a much better place if cultures collaborate and how nature intends to unify humans. We are absolutely sure that this interesting narrative, along with the perfect blend of mesmerizing music and your cup of coffee, is going to ensure a great evening for all of you. And with that, we at IMG are glad to present you a brand new concert, World Children's Day Concert. For the concert this evening, we have immensely talented storyteller, mandolin player and vocalist Raman Iyer. Raman, a musician storyteller who has traveled to 11 countries telling tales and playing music. He finds stories everywhere and uses music as an expression of the stories. Every night at 12 a.m. since April 7th, he has been hosting live podcast named Midnight Musings and Mandolin, where he tells stories and plays the mandolin. To accompany him on guitar, we have Srikanth Srinivasan. Srikanth is best known as a guitar player for pioneering prog band named Kaushish. Apart from getting nominated for various music awards, they were the first Hindi prog rock band to be nominated for UK's Prog Music Awards with some of the biggest international prog bands. Srikanth is a composer and arranger who has produced some singles of the artist as well as choir groups. Apart from this, he has a Telegram service named as The Singing Kabutar. Without a further ado, let's get started to this engaging performance that awaits us. श्रीकांत श्रीनिवासन, मैं रमन अय्यर. हम लोग तो ऐसे गाना बजाते बजाते हर जगह घूमते घूमते आ जाते और कुछ कुछ कहानियां बोलते. अब काफी लोग सुनते होंगे, अगर अब सुन रहे हो तो बहुत अच्छी बात है. तो हम लोग यही है, थोड़ा सा गाना बजाते, थोड़ा सा कहानियां शेयर करते आप लोग के सामने, तो कुछ कहानी सुनते.
कहानी की बात जब हम करते शुरू ऐसे होती है कि वंस अपॉन अ टाइम, एक जमाने में ऐसा था, एक राजा था, एक रानी थी, उनके साथ ऐसा कुछ हुआ। लेकिन जो कहानी जो हम आज जो देखने वाले दोस्तों, ये रोज की कहानी है। हम सबको बहुत पसंद क्या है, खाना। वी कैन नॉट स्टे विदाउट फूड मैन। इनफैक्ट फूड जब बात करते हैं ना कि सबका एक फेवरेट होता है। अगर मैं पूछता हूँ आपसे कि आपका फेवरेट खाना क्या है, कि अगर पांच लोग हैं कि पांचों का एक अलग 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 फ्लेवर निकलता है। कोई बोलेगा मुझे सैंडविच पसंद है, कोई बोलेगा मुझे वड़ा पाव पसंद है, कोई बोलेगा मुझे इडली डोसा पसंद है, कोई बोलेगा मुझे आइसक्रीम पसंद है। इट देर इज सो मच टू फूड। तो कुछ कहानी, जब हम लोग घूमते घूमते आए, इतने सालों से घूमते घूमते आ रहे, तो कुछ खाने की कहानियां आज हम सुनेंगे। लेकिन एक सीख है उसमें, सीख सिर्फ कबाब में नहीं होता, सीख सारे खाने में होती है। सो फूड डियर फ्रेंड्स इज अबाउट ह्यूमंस, है ना। हम सब मिलके एक खाना जब खाते तो एक अलग मजा है ना, अकेले खाने से ज्यादा अगर पांच छह लोग के साथ मिलके बैठ के खाते। अगर खाना अगर आप पकाते हो तो किसी और के लिए बनाने में जो मजा आता है, इट इज सो स्पेशल। लाइकवाइज द स्टोरीज ऑफ फूड, है ना दोस्तों, जब एक एक फूड आइटम जो हम खाते हैं उसके पीछे सालों का, हजारों सालों का एक हिस्ट्री है। तो ह्यूमन बीइंग्स हैव कम टुगेदर टू क्रिएट दिस फैबुलस थिंग कॉल्ड एज फूड, विच गोज वे बियॉन्ड जस्ट गिविंग अस न्यूट्रिशन, है ना। फूड का इतना अच्छा एक ह्यूमंस हमने बिल्ड किया है कि एक कल्चर ही बिल्ड किया है। तो कहानी के थ्रू हम देखेंगे कि हाउ डज फूड यूनाइट पीपल। हम सब मिलके एक साथ रहना क्यों जरूरी है, ये तो आप सबको पता ही है। कब तक हम लड़ते रहेंगे, खाने के थ्रू अगर हम एक हो सकते तो क्यों नहीं। तो कुछ इस तरह खाने की तरफ जाएंगे। तो पहले हम चलते हैं कि साउथ इंडिया की तरफ। खाना तो छोड़ दीजिए, अभी अभी आप लोग आके बैठ गए हो देख रहे हैं, तो फिर पहले जब भी शाम के टाइम पे कॉफी घर पे पीते हो, चाय पीते होंगे, कुछ लोग कॉफी पीते होंगे। हमारे यहाँ साउथ इंडिया में फिल्टर कॉफी से दिन स्टार्ट होता है। काफी लोग को पहचान होगा, चेन्नई, मदुरई, कोयम्बटोर, ट्रिची, तंजौर, ये सब तमिलनाडु के जो स्टेट्स में फिल्टर कॉफी इज अ वेरी वेरी पॉपुलर ड्रिंक। फिल्टर कॉफी का एक अपने एक खूबी है, अपना एक अंदाज है जिस तरीके से बनाते हैं। और वैसे भी इन दिस कंट्री कॉफी का एक महत्व डेफिनेटली है ना। आप लोग कभी कॉफी शॉप्स में चलते हैं कि दोस्तों से मिलना, कप ऑफ कॉफी के ऊपर डिस्कशंस होती है। तो ये जो कॉफी जो है, ये इंडिया में आया कैसे, कब आया, और उसकी वजह से आज हम लोग शाम को एक कप ऑफ कॉफी पे मिलते, या घर पे सुबह सुबह उठते ही कॉफी पीते पीते न्यूज़पेपर पढ़ते, तो कॉफी की कहानी सुनते इस रागा पहले सुन लीजिए। खाना और गाना दोनों बहुत इंपॉर्टेंट होती है ना। खाना और गाना दोनों ह्यूमन बीइंग्स, हम लोग के जो दूरियां हैं, जो बाउंड्रीज हैं, जो हम की सबको तोड़ता है, खाना और गाना। तो ये एक छोटा सा पीस है, इसका राग है काफी, कर्नाटिक स्टाइल में कापी बोलते हैं, हिंदुस्तानी का काफी अलग होता है। तो कापी इसलिए कि हम लोग साउथ में कॉफी को भी कापी ही बोलते हैं। इस राग और कॉपी का कोई कनेक्शन नहीं है, पर फिल्टर कॉफी और कापी की बात अगर कर ही रहे तो कापी के राग में एक छोटा सा कंपोजिशन, इसका नाम है यन्न तवम सेदनई पापनासम सिवन करके, एक लेजेंडरी कर्नाटिक कंपोजर, उन्होंने उनका रचना है ये। थोड़ा सा कापी राग सुनते सुनते हमारे साथ चलिए साउथ इंडिया की तरफ चलते हैं, जहाँ पे हमारे दादाजी फिल्टर कॉफी लेके, न्यूज़पेपर लेके बैठे, और सुबह सुबह रेडियो बज रहा है। उस फिल्टर कॉफी की जो एक्सपीरियंस, हम थोड़ा सा एक कापी राग की तरह, कापी राग के ओर से एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस करते हैं। Thank you.
हम हैं अभी 16th सेंचुरी इंडिया में, कर्नाटका में, चिकमगलूर करके एक जगह है. इट्स अ ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल हिल स्टेशन. 16th सेंचुरी चिकमगलूर में एक सूफी बाबा थे, उनका नाम है बाबा बुदन. बाबा बुदन जी संत आदमी थे, वो कभी उन्होंने भेदभाव नहीं किया कि हिंदू है मुसलमान है. उस समय में क्रिश्चियंस भी थे, उन्होंने कभी किसी तरह का भेदभाव नहीं किया. उन सबके लिए वो दुआ करते थे, उनके उनके यहाँ हर कोई वेलकम था, सबसे मिलते थे, सबसे बात करते थे. तो 16 सेंचुरी में उन्होंने ये किए थे कि थोड़ा सा उदास हो गए थे क्योंकि आपस में बहुत लड़ाई झगड़ा हो रहा था. कभी वो राजा इस राजे के ऊपर आर्मी लेके निकल पड़ा तो ये लोग, ये गांव डिस्ट्रॉय हो गया, वो गांव डिस्ट्रॉय हो गया. बहुत सारे परेशान होके उन्होंने सोचा कि मैं यहाँ से अभी चलता हूँ, मैं जाता हूँ मदीना, मक्का मदीना चलता हूँ, एक हज यात्रा निकलता हूँ मैं जाके थोड़ा अपने मन की शांति के लिए और सबके लिए मैं प्रे करके फिर वापस आता हूँ. तो वो निकल गए हज के यात्रा में. जब वहां पे उन्होंने एक चीज टेस्ट की जिसको बोलते हैं कॉफी. सो कॉफी दोस्तों बहुत पुराना है, आज तक किसी को एग्जैक्टली नहीं पता कि हिस्ट्री ऑफ कॉफी कहां से. अफ्रीका है, अफ्रीका में काफी जगह, केन्या है, साउथ अमेरिका है, ब्राजील है, सब जगह से. लेकिन अराउंड दैट टाइम 14th सेंचुरी टू 16th सेंचुरी द ओटोमन टर्क्स एम्पायर करके, काफी लोग स्कूल में टेक्स्ट बुक्स में पढ़े होंगे द ओटोमन टर्क्स एम्पायर, तो उन्होंने पूरा एरिया उनका था कॉन्कर किए थे. तो कॉफी जिसमें दूध नहीं होता था, शक्कर नहीं होता था, उन्होंने उधर की जो यात्री लोग हैं जो जो मक्का मदीना आ रहे हैं उनके लिए, ताकि वो रात भर जाग सकते, रात भर वो प्रेयर्स कर सकते हैं, सूफी धमाल में उन लोग अपना जगा के रखने के लिए, जैसे हमारे यहाँ जगराता वगैरह में होता है तो रात भर माता की चौकी चलती है, शिवरात्रि भजन चलते, तो लोग चाय कॉफी अभी भी पीते वैसे. लेकिन वो लोग उसके लिए बहुत स्ट्रिक्ट थे कि ये पूरा कॉफी का जो एक्सपोर्ट था दोस्तों, जो ट्रेडिंग था, वो नहीं चाहते थे कि ये दुनिया में और कहीं भी ग्रो हो जाए. किसी को भी अगर कॉफी चाहिए तो उनके यहां से ही खरीदे. सो दे डिड नॉट एक्सपोर्ट कॉफी सीड्स. तो अगर आपको, आप वहां गए और आप वापस आते वक्त अगर आपको कॉफी लेके आना है तो वो लोग उसको बॉयल करके, रोस्ट करके देते थे ताकि आप उसको दोबारा, आप यू कांट ग्रो इट अगेन, यू कांट कल्टिवेट इट अगेन, यू कैन ओनली क्रश इट एंड ड्रिंक इट. तो सिर्फ बॉयल्ड और रोस्टेड कॉफीज अवेलेबल थे. अब बाबा बुदन जी जब वहां पे थे, यमन, पोर्ट ऑफ यमन से उनका शिप था वापसी का भारत की तरफ, वहां पे उन्होंने पिया और उनको इतना अच्छा लगा कॉफी की, यार ये मतलब मैं चाहता हूं कि हमारे जो गांव में जो सब लोग हैं, शायद हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, कोई भी हो, उनको भी इस ड्रिंक का आनंद मिलना चाहिए. और मैं यहां से कितना रोस्टेड कॉफी लेके जा सकते, नहीं लेके जा सकते, ये मैं कैसे भी इसको लेके जाऊंगा और हमारे यहां मैं इसको ग्रो करूंगा, आई विल ग्रो इट, आई विल कल्टिवेट इट, ताकि वहां भी उगे और वहां के लोग उसको ग्रो कर सकते. लेकिन यमन में जो पोर्ट था अल मोखा, इसीलिए कॉफी चेन्स वगैरह का नाम मोखा लिखा रहता है, अल मोखा इज द पोर्ट जहां से इन्होंने अपना शिप लिए थे हिंदुस्तान की तरफ वापसी में. तब उन्होंने डिसाइड किया कि मैं चोरी करूंगा. सूफी बाबा, संत आदमी, पर उन्होंने अपने लोगों के लिए, यहां पे कॉफी उगना चाहिए, लोग इधर कॉफी पीना चाहिए, और ये यमन और ओटोमन टर्क्स के कंट्रोल में, हर बार हम एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, हम तो गरीब लोग हैं और नेचर ने सबके लिए दिया है. तो उन्होंने क्या किए, 7 कॉफी बीन्स, कॉफी के जो सीड्स को कॉफी बीन्स बोलते, 7 कॉफी बीड्स को अपने दाढ़ी में ऐसे छुपा के एस्केप हो गए. सो ही केम टू इंडिया बैक विद 7 कॉफी बीन्स स्मगल्ड इन हिज बियर्ड, उनके दाढ़ी में स्मगलिंग करके हिंदुस्तान लेके आए. लेके आके चिकमगलूर में उन्होंने अपने जगह पे उसको प्लांट की और वो ग्रो होने लग गया, क्योंकि चिकमगलूर के जो क्लाइमेटिक कंडीशंस है वो कॉफी के लिए कोइंसिडेंटली
सूट भी हो गया था और उन्होंने सबको दिया, ये तुम भी लेके चलो, तुम भी अपने स्टेट में लगाओ, तुम भी अपने लैंड में ग्रो करो, तुम भी पियो, जो भी उनके यहाँ आए, उन्होंने उसको कभी बिजनेस नहीं सोचा। एक कप के लिए 2 रुपया, ये कप मेरे साथ कॉफी पीना है 5 रुपया, और कोई कॉफी बेच नहीं सकता। उन्होंने ऐसा कभी भेदभाव नहीं किया, उन्होंने वहां से कॉफी लेके आए और सबके लिए, तुमको तुम्हारे यहाँ आपको अगर ग्रो करना है कॉफी, ये लेके चले जाइए कॉफी बीन्स और आप ग्रो करो। वैसे अभी भी द कॉफी दैट वी ड्रिंक इज इट इज कॉल्ड एज अरेबिका। क्यों अरेबिका और रोबस्टा? रोबस्टा क्या है कि बाद में उसको एक मॉडिफाइड किया ताकि इंडियन क्लाइमेट में वो और अच्छी तरह से ग्रो करे, बट द ऑथेंटिक वन इज अरेबिका, जो बाबा बुदन ने अपने दाढ़ी में 7 कॉफी बीन्स को लेके आए और सबको आज हम बैठ के कॉफी पी रहे। तो बाद में अराउंड 19th century एक्चुअली जब ब्रिटिश आए यहाँ पे, उन्होंने कॉफी डिस्कवर किया और फिर बिजनेस का आइडिया आया, दे स्टार्टेड ओपनिंग कॉफी शॉप्स। तो बैटल ऑफ प्लासी जब हुआ था मेरे ख्याल से 1757 के आसपास, उसी 18th सेंचुरी में कोलकाता में उन्होंने कॉफी शॉप खोल दी, और चेन्नई में मद्रास में उन्होंने खोल दिया, जहां जहां शिप्स निकलते तो वहां पे, ताकि लोग अपने शिप के लिए जब वेट कर रहे आके कॉफी पी सकते। उधर उन्होंने न्यूज़पेपर्स रखे थे, शिप्स के टाइमिंग रखे थे, बिलियर्ड्स टेबल जहां पे लोग एंटरटेन भी हो सकता है। तो कॉफी को लेके इस टाइप का कॉफी शॉप्स का आइडिया ब्रिटिश का था, एंड 1700s में एक कप ऑफ कॉफी वॉज 1 रुपी, उस टाइम पे बहुत ज्यादा पैसा था, 1 रुपए में वो लोग ने बेचे थे। जब बाबा बुदन जब लेके आए थे, वो तो चाहते थे कि हर कोई फ्री में पिए, नेचर ने किस कभी डिवाइड नहीं किया। अगर कोई पेड़ उगता है, वो पेड़ के ऊपर पेड़ कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं डालता कि मेरा जो फल है ये सिर्फ ये लोग हिंदुओं के लिए ही है, मुसलमान के लिए ही है, क्रिश्चियन के लिए, सिख के लिए, ऐसा कोई भी पेड़ पौधे डिस्क्रिमिनेशन भेदभाव बिल्कुल नहीं करते। तो बाबा बुदन जी ने वैसे ही किया। तो कुछ 200 साल तक साउथ इंडिया में कॉफी वॉज सो पॉपुलर, चिकमगलूर से इधर इधर उधर कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्रा, केरला, सब जगह वो फैलने गए, और बाबा बुदन जी की वजह से हमें कॉफी आज, मैं और आप, मैं और श्रीकांत अभी थोड़े टाइम पहले कॉफी पी के आए, वापस कॉफी पियेंगे, और कॉफी की इस कहानी और बाबा बुदन जी, अभी भी अगर आप चिकमगलूर की तरफ जब भी जाओगे, बाबा बुदन गिरी, दैट इज द माउंटेन वेयर बाबा बुदन सोड द फर्स्ट सीड्स ऑफ कॉफी, कभी चलिए वहां पे, बहुत खूबसूरत सा ट्रैक है, और बाबा बुदन जी को एक सल्यूट और वहां पे एक कप कॉफी उनके याद में पी के आइए। तो जैसे कॉफी की कहानी को दोबारा एक याद कीजिए, बाबा बुदन गिरी, बाबा बुदन जी जैसे वो पोर्ट ऑफ यमन से दाढ़ी में कॉफी लेके आए, दोबारा काफी राग पापनासम शिवंशी जी के कंपोजिशन यन्नतवन से इतने सुनते सुनते इसको याद करिए, फिर दोबारा दक्षिण भारत में ही घूमेंगे हम एक दूसरे डिश के साथ। दक्षिण भारत के डिशेस की बात हम करते, इडली, डोसा, उपमा और काफी कुछ है, लेकिन ये सब के साथ एक इंपॉर्टेंट डिश होती है सांबार, है ना? सांबार बोला तो साउथ इंडिया, साउथ इंडियन का एक स्पेशलिटी होता है, अलग अलग टाइप के सांबार होते हैं, उडुपी का सांबार अलग होता है, आंध्रा लोगों का सांबार अलग होता है, तमिलनाडु के सांबार अलग होते हैं, केरला और कोस्टल साइड के जो सांबार है वो अलग होता है। तो साउथ इंडिया का एक द ग्रेवी ऑफ साउथ इंडिया, अगर आप बोल सकते हैं कि अगर साउथ इंडिया को एक ग्रेवी, एक एम्बलम मिल जाता है तो उसको सांबार कहते हैं। लेकिन इस सांबार साउथ इंडिया से है क्या? साउथ इंडिया से है सांबार या कहीं और से है? इस सांबार के पीछे की कहानी
साउथ इंडिया से अब हम ऊपर की तरफ चलते, वेस्ट कोस्ट, महाराष्ट्र की तरफ, मराठास के जमाने में हम चलते दोबारा 16th सेंचुरी, जैसे बाबा बुदनगिरी जो 16th सेंचुरी में चिकमंगलूर में बाबा बुदन जी बाबा बुदनगिरी में कॉफी लेके आए थे, उसी अराउंड 16th सेंचुरी पे हम महाराष्ट्र की तरफ चलते, मराठा उसके लाइफ में क्या चल रहा था और उनका और ये सांबार के पीछे की क्या कहानी है, सुनते थोड़ा मराठास के मूड में। अभी हम साउथ इंडिया मूड में ही है, साउथ में रहते हुए मराठास, हमारे मराठा वॉरियर्स के किचन्स में चलते। दोस्तों, छत्रपति शिवाजी महाराज और उनके बेटे छत्रपति संभाजी महाराज, उनके टाइम पे मराठा एम्पायर साउथ इंडिया तक पहुंच गया था। तंजौर जो ब्रिटिश ने नाम रखा है उसको, तंजौर जो तमिल में उसको तंजावूर कहते, वो मराठास के कंट्रोल में था। तो मराठास के जो रूलर थे वहां पे, वो थे छत्रपति संभाजी महाराज के रिश्तेदार, उनके कजिन महाराज शाहूजी भोसले। तो महाराज शाहूजी भोसले तंजौर में, तंजावूर में मराठास के रूलर थे वहां पे। एक बार छत्रपति संभाजी महाराज डिसाइड किया कि मैं तंजौर चलता हूं, तंजावूर जाके वहां के लोगों से मिलता हूं, देखता हूं कि वहां पे हालचाल क्या है, और वैसे मेरे कजिन उनसे भी मुलाकात हो जाएगी। तो संभाजी महाराज पहुंचते, बहुत लंबा सफर था दोस्तों उस टाइम पे, कैसे प्लेन में तो नहीं था, काफी हफ्तों का सफर था कि आप अगर पुणे से तंजौर चलना है तो वो कुछ 2-3 हफ्ते के सफर के बाद वो पहुंचे। और शाहूजी भोसले बहुत गुस्से हो गए कि छत्रपति संभाजी महाराज आए, अरे मेरे भाई मेरे दोस्त कितने साल हो गए आपको देखते हुए, तो आ जाइए आज आपके लिए एक स्पेशल खाना, आपको क्या खाना है बताइए। अब उन्होंने बोला यार 3 हफ्ते सफर करके आया, मुझे थोड़ा घर की याद आ रही है, अमटी, महाराष्ट्र में अमटी करके बहुत फेमस है, सब जो जो बॉम्बे पूना सतारा ये सब जगह पे आए, अमटी इज अ वेरी पॉपुलर डिश, तो अमटी मुझे खाने का बहुत मन कर रहा है। अब शाहूजी भोसले बोलते हैं उनके किचन में जाके संभाजी महाराज को अमटी। अब उधर का जो शेफ है, रॉयल शेफ, वो आके बोलते कि महाराज एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? वो कोकम खत्म हो गया, कोकम यूज करते अमटी में, कोकम यूज करते। अब कोकम तो कोंकण से आता है, तमिलनाडु में तो नहीं है, उसको एक तरीके बहुत दूर से आना है, तो खत्म हो गया और शिपमेंट आया नहीं है। कोकम का शिपमेंट आएगा 1 हफ्ते बाद, अभी अमटी पूछ रहे कैसे होगा। अब शाहूजी भोसले महाराज डिसअपॉइंटेड है, अरे मेरा भाई संभाजी महाराज आए और वो अमटी पूछे और मैं ये भी ऑफर नहीं कर पाता हूं, तो थोड़ा सा उदास हो गए। तब संभाजी महाराज आते, मेरे भाई क्या हो गया, इतना टेंशन में क्यों बैठे हो? अब वो बोलते नहीं, वो अमटी आपने पूछा वो नहीं हो पा रहा है, वो कोकम खत्म हो गया। अरे इतनी सी बात, चलो मैं चलता हूं। अभी संभाजी महाराज, ऐसे लोग कहते कि वो खाना पकाने में भी बहुत माहिर थे, उनका पैशन था कुकिंग, तो बोले मैं चलता हूं कुछ देखता हूं, कुछ जो आज हम बोलते हैं ना जुगाड़, कुछ जुगाड़ कर लेता हूँ, मैं ही करता हूँ। तो वो चले गए किचन पे, और संभाजी महाराज का हॉबी था कि कुकिंग, तो उनका जब भी फ्री टाइम मिलता है वो कुछ एक्सपेरिमेंट करते रहते थे किचन में कि चलो थोड़ा सा मसाला बनाता हूँ, ये लाल मिर्च डाला, ये कड़ी पत्ता डाला, ये चना दाल को थोड़ा रोस्ट करके डाला, ये उसको डाला, ये धनिया का सीड्स डाला, ऐसा कुछ कुछ उन्होंने एक मसाला ऐसे बना के रखे थे, ये किस में डालना है, एक मसाला बना दिया। जैसे हम लोग म्यूजिक भी करते कि कभी कभी कुछ ऐसे पार्ट बना लेते वो कोई भी गाने में फिट हो सकता है, तो उसको मसाला पीस करके म्यूजिक में कहते हैं, इसीलिए क्योंकि वो मसाला है कि एक बार मसाला बना दिया, जैसे आप गरम मसाला बोलिए,
या सांबार मसाला, रसम मसाला, ये सब तो टाइप है, लेकिन एक बार मसाला बन गया तो वो किसी में भी डिश, कोई भी डिश में डाल सकते हैं। तो संभाजी महाराज ने एक मसाला का रेसिपी बहुत टाइम से लिख के रखा था, उनको यूज करने का चांस नहीं मिला। तो उन्होंने बोला कि चलो वैसे भी अगर जुगाड़ करना ही है, मेरे पास एक मसाला का रेसिपी है। तो उन्होंने उस मसाला किचन में बनवाया, इसको ग्राइंड करो, इसको ऐसा ऐसा कर लिया। फिर बोले कि यार कोकम नहीं है ना, कोई बात नहीं, इमली डाल दो खटास के लिए, जो खट्टा होने के लिए इमली डाल देते। तो अमटी जैसे ही दाल है, दाल में थोड़ा सा इमली का पानी उन्होंने डाल दिया कोकम की जगह पे, फिर उन्होंने ये जो मसाला बनाया ये उनमें डाल दे। तो पहला वर्जन उसमें सब्जी नहीं था, दाल, इमली पानी और ये मसाला, और ये टेस्ट इतना बढ़िया लगा। तो इसीलिए लोग कहते हैं कि इस डिश को शाहूजी बोस ने बहुत खुश हो गए कि मेरे भाई तुम आके मेरे किचन में तुमने अमटी को ऐसा ट्विस्ट दे दिया, कोकम की जगह इमली और एक स्पेशल मसाला। तो इसीलिए उस डिश को संभाजी महाराज के नाम पे सांभार करके रख दिए। तो साउथ इंडियन ग्रेवी आज सांभार, वो मराठास के इनोवेशन है। छत्रपति संभाजी महाराज ने साउथ इंडिया जब पहुंचे, उनका इनोवेशन, उनका इन्वेंशन, उनका क्रिएशन है ये सांभार। जब ये फेमस हुआ, अलग अलग लोगों ने अपना वेरिएशंस करने लगे। किसी ने आइडिया आया कि इसमें सब्जी भी डाल सकते, किसी ने बोला कि इस मसाला में नारियल भी मिला सकते, अलग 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 वेरिएशंस। ओके, बट द फर्स्ट टाइम इट हैपेंड वाज छत्रपति संभाजी महाराज। तो संभाजी महाराज का डिश का नाम है सांभार, बराबर। तो एक और डिश है साउथ इंडिया में, रसम। काफी लोग को बहुत पसंद होगा, स्पेशली जब आप लोग बीमार हो जाते हो, कि एक गरम कप ऑफ रसम पी लेते। लेकिन मैं तो जब मैं ठीक भी रहूंगा तब भी मैं रसम पीता हूं। रसम इज ऑलवेज अ कंफर्ट फूड फॉर मी, इवन व्हेन आई एम कंफर्टेबल। तो रसम तो बेसिकली इट इज जस्ट अ ब्रॉथ विद स्पाइस, विद पेपर। कभी गार्लिक रसम होता है, टोमेटो रसम होता है, कितना टाइप्स का रसम होता है ना, लेमन रसम भी होता है, अलग अलग टाइप के मसाला से। कुछ रसम में दाल डाल सकते हैं, कुछ रसम में दाल की जरूरत नहीं होती है, बहुत फ्लेवर्स। और साउथ इंडियन रसम इज वर्ल्ड फेमस डिश, जहां तक कि वेस्ट में अगर आप कोई 5-स्टार होटल रेस्टोरेंट में सब जाओगे, वहां पे एक लिखा रहता है मुलिगटाउनी सूप करके। मुलिगटाउनी सूप वो ब्रिटिश ने जब श्रीलंका में पिया था, श्रीलंका और तमिलनाडु का कनेक्शन तो उस जमाने में सब एक ही था, तो वहां पे मुलग मींस पेपर, तो पेपर का सूप उन्होंने पिया और उनको वो अच्छा लगा। उसमें वो लोग ने अपना वेरिएशंस डाल के वो मुलग रसम को इन्होंने मुलिगटाउनी सूप करके, अभी भी आप दुनिया में किधर भी जाओ या हिंदुस्तान में भी कोई भी बड़े होटल में जाओ, और जब दुनिया में कहीं भी ट्रैवल करोगे, मुलिगटाउनी सूप करके वो एक कॉन्टिनेंटल डिश बन गया है। वो मुलग रसम है। तो साउथ इंडिया का एक और लाइक सेकेंडरी ग्रेवी, सांबार के बाद जब हर घर में एटलीस्ट हफ्ते में 3 दिन बनता है और हर होटल में कंपल्सरी रहता है रसम, ये आया कहां से साउथ इंडिया में, इसका रूट्स क्या है? इसका रूट्स है दोस्तों, वापस थोड़ा सा ऊपर चलते, महाराष्ट्र में सांबार आया, उससे थोड़ा और ऊपर चलते हैं वेस्ट की तरफ से ही, सौराष्ट्र, गुजरात के एक्सट्रीम पार्ट। सौराष्ट्र में क्या हुआ दोस्तों? अब सौराष्ट्र इज अ वेरी वेरी ओल्ड इनहैबिटेड पोर्ट सिटी, बहुत सालों से वहां पे शिपिंग की वजह से कल्चरल एक्सचेंज हो रहा था, इंडिगो वीविंग, नो साड़ी हो, कपड़े हो, वहां पे बहुत ही ज्यादा फेमस थे वो लोग सौराष्ट्रियंस। धीरे धीरे वो अपने, उनका डिमांड बढ़ता गया, काफी जगह से उनको बोलते कि सौराष्ट्र से कुछ वीवर्स, आप हमारे यहाँ आ सकते हो क्या, आपका बिजनेस यहाँ शुरू कीजिए, बार बार हमें आपके यहाँ से यहाँ आके आपके कपड़े खरीदना पड़ रहा है, बहुत टाइम कंज्यूम करता है, आप इधर आके अपना फैक्ट्री खोल दीजिए, आपके कपड़े हमें बहुत पसंद है। तो धीरे धीरे वो लोग नीचे की तरफ आने लग गए, सौराष्ट्र से वो लोग आए सूरत, सूरत से फिर कुछ लोग एमपी की तरफ बढ़े, कुछ लोग और साउथ इंडिया आए, कर्नाटका पहुंचे, उसके बाद तमिलनाडु पहुंचे मदुरई। मदुरई में सौराष्ट्र के जो कम्युनिटी के जो लोग हैं,
वो लोग अपना बिजनेस कर रहे थे, वो लोग अपने कपड़े वहां से लेके आते थे यहाँ पे, वो लोग वीविंग करते थे। तो मदुरई वॉज रूल्ड बाई दिस कम्युनिटी कॉल्ड नायकर्स। अब उन दे वेर अंडर द विजयनगरा किंगडम। विजयनगरा किंगडम आपने सुना रहेगा, कृष्ण देवराया उनके जो टाइम था, विजयनगरा, हम्पी। हम्पी बोलेंगे तो सब बोलेंगे हाँ हमको पता है, हम्पी में गया हूँ। तो हम्पी का जो कैपिटल, वो हम्पी वॉज द कैपिटल ऑफ विजयनगरा किंगडम। तो विजयनगरा किंगडम के अंदर जो नायकर्स लीड करते थे मदुरई को, उनका बेटा जो है ना वो बीमार पड़ गया। लेकिन कैसे बीमारी, ऐसा नहीं कि उसको फीवर आ रहा है या हाथ पैर दुख रहा है, उसको अपेटाइट ही नहीं है, मतलब उसको बिल्कुल कुछ भी खाने का मन ही नहीं करता। उसको बोलते नहीं मुझे भूख नहीं है। अरे क्या कुछ तकलीफ है? नहीं कुछ नहीं, मुझे बस भूख नहीं है। अरे ये आप तुम्हारा पसंद का खाना है? नहीं पसंद है पता है, लेकिन अभी खाने का मूड नहीं है। वो बस खाना छोड़ रहे, भूख बिल्कुल नहीं लगती। अब इसका कोई दवा कोई इलाज है नहीं। काफी जो कोर्ट में जो वैद्य लोग है सब लोग ने एक दूसरे से पूछ रहे कि ये क्या बात है, इसको ना बुखार है ना पेट में दर्द है ना हाथ पैर दुख रहा है, ये कोई बीमारी का सिम्टम तो नहीं लग रहा है, लेकिन इसको भूख क्यों नहीं लग रही है? एक हफ्ता 10 दिन ऐसा ही उसको नहीं लग रहा है, खाना खाने का मन ही नहीं कर रहा है। तो फाइनली जो नायकर लोग है उन्होंने अनाउंस किया पब्लिक में कि अगर कोई इसको ठीक कर सकता है बहुत बड़ा इनाम दूंगा, कोई तो इसको ठीक करो, इसको बिल्कुल भूख ही नहीं लग रही, उसको ऐसा कुछ करो ताकि दोबारा वो खाना पीना शुरू करे। अब ये बात सुन के एक सौराष्ट्रियन जो थे वहां पे उन्होंने लगा कि अरे ऐसी क्या बात हो गई कि इनको भूख नहीं लग रहा है लेकिन इसको ठीक करेगा तो इनाम मिलेगा, इनाम इनाम मिलेगा, तो कुछ करते। तो उन्होंने अपना एक एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने सोचा कि कुछ अगर इसको भूख लगना है आगे खाने का तो कुछ ऐसा चीज उनको पीना पड़ेगा। अपेटाइजर जो बोलते हैं ना, अभी भी खाने के पहले सूप आता है, अपेटाइजर का मतलब क्या है कि वो खाएंगे तो आप आगे और खा सकते हैं। तो अपेटाइजर का कुछ करना है तो उन्होंने बहुत एक्सपेरिमेंट, तो शुरुआत में उन्होंने किया था पाइनएप्पल का, वो खटास के लिए रसम में जो आज हम इमली टमाटर या कभी लेमन यूज करते, उन्होंने सबसे पहले वो खटास के लिए पाइनएप्पल का एक वर्शन, उसको रसा करके एक पाइनएप्पल का रसा जिसमें ब्लैक पेपर, पेपर काली मिर्च, काली मिर्च को गर्म पानी में उबाल के उसमें पाइनएप्पल का जूस डाल के एक रसा उन्होंने बनाया। और उन्होंने राजा को बोला, नायकर जी को, या आपको बेटे को पिला दीजिए, शायद ये पीने के बाद उनको भूख लगेगी। और जैसे उन्होंने वो पिया उनको सबसे पहले लगा कि मुझे एक और ग्लास चाहिए और मुझे अब भूख लग रही है। तो उनको इनाम मिला, लेकिन वो खबर हर जगह फैल गई कि ऐसा कुछ डिश है जो हम पीने के बाद हम और खा सकते हैं। एक अपेटाइजर वाला कॉन्सेप्ट सौराष्ट्रियन की वजह से साउथ इंडिया में, एंड जैसे वर्ड वायरल हुआ उस टाइम पे कि ऐसा कुछ आया ऐसा कुछ आया, तो मदुरई से गया तिरुनेलवेली, इधर से तमिलनाडु से कर्नाटका केरला, तो सब लोग ने ये आइडिया लिया कि चलो खटास पानी काली मिर्च, ये तीन बेसिक्स है, इसके ऊपर आप इम्प्रोवाइजेशन कर सकते हैं। अलग अलग मसाले बनने लग गए, अलग अलग वेरिएशंस बनने लग गए, मुलग रसम, पूंड रसम जो गार्लिक का रसम बनता है, पर्प रसम जिसमें दाल रहता है, मैसूर रसम जिसका मसाला में कुछ अलग रहता है। तो अलग अलग लोग एक्सपेरिमेंट करने लगे, लेकिन वो सौराष्ट्रियन उसने एक इनोवेशन किया है दोस्तों। तो ये तीनों कहानी अगर हम आप देखें कि कॉफी, सांबार और रसम, इसका कोई बाउंड्री नहीं होता। हम लोग ही लड़ते कि हम साउथ इंडियन, हम नॉर्थ इंडियन, मैं हिंदू तुम मुस्लिम तुम क्रिश्चियन, ये हमारा है वो आपका है, ये हम और आप का जो डिस्टिंक्शन है ना, ये नेचर नहीं समझता और खाना नहीं समझता। हर इंसान को भूख लगती है, और जिस नेचर के हम बात करते वो भेदभाव नहीं करता है। तो जब हम हर एक प्लेट में जब हम खाते हैं ना, इसमें पूरा ह्यूमैनिटी का इन्वॉल्वमेंट है। जब बाबा बुदन चिकमगलूर से मक्का जाके यमन से कॉफी लेके आके सबके लिए कॉफी, संभाजी महाराज टैंजोर आके अमटी में कोकम के जगह इमली डाल के सांभार दिया, और वो सौराष्ट्रियन
उन्होंने आके किसी को ठीक करने के लिए रसम हमें दिया से हर एक खाना, आप कोई भी फूड का हिस्ट्री देख लीजिए, इडली कहाँ से आया, नान कहाँ से आया, जलेबी आया पर्शिया से, पर्शिया से जलेबी आया, बहुत सारे चीज हमें यही सिखाती है कि इंसानियत से बढ़कर कुछ नहीं. सो व्हेन वी सिट डाउन टू ईट, खाने से पहले हमें हर बार थोड़ा सोचना चाहिए कि ये जो खाना मैं खा रहा हूं इतने सालों से इसका हिस्ट्री है, और ह्यूमैनिटी, इंसान ने अपना डिस्टिंक्शन भूल के, मैं महाराष्ट्रियन हूं लेकिन मैं साउथ इंडिया में जाके उनके लिए एक डिश दे रहा हूं तो ये डिश का कॉपीराइट मेरा है, ऐसा संभाजी महाराज ने नहीं सोचा था. वो सौराष्ट्रियन आके बोला मैंने बनाया ये तो ये मेरा है, अगर आप लोग को ये पीना है तो मुझे पैसा देना पड़ेगा, ऐसा किसी ने नहीं सोचा था. बाबा बुड़न ने ऐसा नहीं सोचा था कि मैं लेके आया ये दाढ़ी में छुपा के तो सारा कॉपीराइट मुझे ही मिलना चाहिए. सब कुछ सबके लिए. जब नेचर एक दूसरे में डिफ्रेंसिएशन नहीं करता है, हम लोग करते हैं, और हमें ये डिफ्रेंसिएशन बंद करना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नेचर हम सबसे बात कर रहे हैं. नेचर इज टॉकिंग टू ऑल ऑफ अस इन वन लैंग्वेज, लेकिन हम लोग नहीं सुन पाते क्योंकि हम लोग एक दूसरे से अलग अलग भाषा में लड़ रहे हैं, अलग अलग चीजों के लेके लड़ रहे हैं. तो जब नेचर भड़कता है, जब अगर सुनामी आती है, जब कुछ होता है, वो पूछ के नहीं आता है कि एक मिनट आप हिंदू है, मुसलमान है, आपका 10th स्टैंडर्ड में मार्क्स कितना है, आप कौन से आईपीएल टीम सपोर्ट करते हो, तो आपको ही मारूंगा, आपको छोड़ दूंगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है. वो आया तो हम सब जाने वाले. तो नेचर की जो भाषा है उसको समझने के लिए इंसान की भाषा एक होना चाहिए. तो खाना इज वन लैंग्वेज विच यूनाइट्स एंटायर ह्यूमैनिटी. खाने के थ्रू हम सब खाना एंजॉय करते, लस्सी भी पिएंगे, पराठा भी खाएंगे, सांबार भी एंजॉय करेंगे, रसम भी एंजॉय करेंगे, कबाब्स भी एंजॉय करेंगे, जलेबी, फिरनी, मिष्टी दोई, सब कुछ एंजॉय करेंगे. उस वक्त हम भूल जाते कि हम कौन है, आप कौन है, बस हमारे सामने खाना और उस खाने का आनंद. सो थ्रू फूड वी कैन ऑल कम टुगेदर. इफ यू नो द स्टोरीज ऑफ द फूड देन वी विल रिस्पेक्ट ईच अदर मोर. एक दूसरे का रिस्पेक्ट खाने के थ्रू बनता है. और दूसरी चीज, व्हाट इज द अदर लैंग्वेज दैट यूनाइट्स पीपल? म्यूजिक. संगीत भी कोई भेदभाव नहीं करता. ये राग है, ये ताल है, वो दुनिया में सबके लिए. हम उसको अगर करते हैं कि ये हिंदुओं का म्यूजिक है, ये मुस्लिम का म्यूजिक है, ये इनका म्यूजिक है, ये म्यूजिक ने कभी नहीं बोला कि ये मैं सिर्फ इन लोग के लिए है. म्यूजिक तो म्यूजिक है, नेचर तो नेचर है. तो एक थोड़ा ऐसा एक गाना हम सुनते हैं कि ये जो दो इंस्ट्रूमेंट आप देख रहे हो दोस्तों, ये गिटार है और ये मैंडोलिन है, और दोनों हिंदुस्तान से नहीं है, ये इटली से है. और गिटार तो बहुत पहले ग्रीक साइड से, जो फ्रेटेड इंस्ट्रूमेंट फैमिली से, उधर से होके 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 मिडिल ईस्ट पूरा दुनिया घूम के फिर अमेरिका में आके गिटार बना. ये इटली से, पर्शिया में ऊद बोलते हैं, साज बोलते हैं, सारे फैमिली ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स बन के आया है. अगर इसमें कर्नाटिक म्यूजिक, जो क्लासिकल म्यूजिक और वेस्टर्न म्यूजिक मिल के अगर एक पीस हम बना सकते, तो एज ह्यूमन बींग्स how difficult it is for us to just come together in spite of who we are. Ladne se bagair tumhare paas achhai kya hai, wo mujhe pasand hai, mere paas ye achhai hai jo aapko pasand hai. Milke ek collaboration ki taraf, to ek composition sunte jiska naam hai Warriors Lullaby. Do raag hai isme, ek raag hai Kiravani, dusra raag hai कापी, जो आपने पहले सुना था. अब ये दोनों राग, जो दक्षिण भारत के राग है, ये दो इंस्ट्रूमेंट्स पे, जो भारत के साथ कोई कनेक्शन ही नहीं है, इटली से है और ग्रीस से है और पूरा दुनिया घूम के गिटार बना है, और थोड़ा अलग स्टाइल ऑफ म्यूजिक, दुनिया का इन्फ्लुएंसेस जिसको वर्ल्ड म्यूजिक कहते हैं, ये दोनों राग इसमें कैसे साउंड करते है? अगर ये पॉसिबल है तो ह्यूमन बींग्स कैन ऑल्सो कम टूगेदर to listen to the voice of nature. Thoda sa sun lete Warriors Lullaby.
अगर दो इंसान, दो फॉर्म ऑफ म्यूजिक, दो अलग इंस्ट्रूमेंट साथ में मिलके एक हो सकते तो ह्यूमैनिटी एक साथ क्यों नहीं हो सकता। देखिए दोस्तों, नेचर जब हमने पहले ऐसे देखा था, तो खाने के थ्रू क्यों स्टोरीज को देखे, क्योंकि हमारे जो जिंदा अगर रहना है तो नेचर को समझना बहुत जरूरी है। इट इज एब्सोल्यूटली वाइटल टू अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑफ नेचर, है ना। तो पानी सबके लिए है, तो अगर छोटी छोटी चीज अगर हम सब फॉलो करें ना, वी आर ऑल ट्यूनिंग इन टू नेचर। जैसे अभी श्रीकांत देखो, मुझे देखो कि हम करते करते हम थोड़ा सा ट्यूनिंग करते ताकि सारे स्ट्रिंग्स एक साथ रहना है। तो अगर नेचर के साथ एक ट्यूनिंग होना है तो हमें उस साइलेंस को समझना बहुत जरूरी है। तो समझो कि अगर आप दिन में दो बार नहाते हो, कभी कभी गर्मी में लग जाती है, काफी लोग हम में से शवर यूज करते, तो एक बार शवर यूज किया, दूसरे बार बाल्टी से नहा लो, बहुत फर्क पड़ता है इसमें, कितना पानी हम बचा सकते, कितना पानी बचा सकते। तो जितना हो सकता है प्लास्टिक्स को अवॉइड कीजिए, ग्लास का बॉटल्स यूज करें। अगर आप पानी अगर आप ट्रैवल करते वक्त करना है तो जितना हो सकता है प्लास्टिक का इस्तेमाल कम करें। दीज आर वेरी स्मॉल थिंग्स बट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स। आप अगर बाहर सब्जी लेने जाते हो तो सब्जी वाले से प्लास्टिक थैली की जरूरत नहीं है, घर से एक बैग लेके चला जाओ, अपना बैग लेके चला जाओ सब्जी खरीदने। इतना छोटे छोटे चीज अगर हम करेंगे ना, तब नेचर की बात हम तक पहुंचेगी। क्योंकि ये हम सोचेंगे मेरा एक से क्या होगा, कितने लोग प्लास्टिक फेंक रहे। अगर वैसे सब लोग सोचने लग गए तो जिस दिन नेचर बढ़केगा, वो आधार कार्ड देख के नहीं आने वाला है कि आप कौन हो, आपका रिलीजन क्या है, आपने 10th में मार्क्स कितना लिया, आपका लिंक्डइन, आपका इंस्टाग्राम में कितना फॉलोवर है, कुछ भी नहीं। जब आता है तो सबको बराबर मिलने वाला है। तो नेचर की भाषा आप समझो, नेचर कुछ कह रहा है हमसे। नेचर बोलता है कि देखो बेटा, मैं तुम्हारे लिए ही हूं, इतने सारे पेड़, इतने सारे फल, जितना आप सोचे, चावल, गेहूं, आम, पोमोग्रेनेट, कॉफी, ग्रेप्स, सब कुछ तुम्हारे लिए है। लेकिन अगर तुम मिसयूज करते जाओगे तो मैं भी कुछ नहीं कर सकती, नेचर हमसे कहती है, धरती माँ हमसे कह रही है, एक पॉइंट के बाद मैं कुछ भी नहीं कर सकती। तो जितना आप अगर यूज करोगे उतना आप वापस करो, जितना हो सकता है रिसाइकल करो। और ये सब करने में पहले इंसान इंसान से लड़ना बंद करना पड़ेगा। जब इंसान इंसान से लड़ते जाएगा तब नेचर की आवाज कहां जाएगी। और जब इंसान इंसान से लड़ता है, नुकसान किसको होता है, नेचर को होता है ना। इंसान इंसान से लड़ता है तो नेचर को नुकसान पहुंचती है। सो इंसान इंसान से इंसानियत के थ्रू अगर मिले, जैसे खाना, कितना खूबसूरत कहानियां है खाने के पीछे। ये मेरा खाना नहीं है, आपका खाना नहीं है, कितने सारे लोग आके मिलके एक कोलैबोरेटिव एफर्ट। एवरी फूड दैट वी ईट इज कोलैबोरेशन, एवरी म्यूजिक दैट यू हियर इज कोलैबोरेशन। कोई भी म्यूजिक में ऐसा नहीं कि ये प्योर एक जगह से है, म्यूजिकली बहुत इन्फ्लुएंसेस है। तो आई होप यू सबको अच्छा लगा कहानी और म्यूजिक। तो नेचर एक तरीके का हमसे बात कर रहा है कि विरह, नेचर हमसे बात कर रहा है कि मुझे क्यों भूल गया भाई, मैं तुम्हारे लिए इतना कुछ किया, इतना कुछ दिया, लेकिन तुम एक दूसरे से लड़ते मेरी बात अब तक पहुंच नहीं रही, आपके अच्छे ही के लिए ही कह रही हूं मेरे बेटे। तो नेचर की जो इस बातें जो हमारी और कर रही है, अगर हम एक दूसरे से, हम सब मिलके कहानियां शेयर करके, खाना शेयर करके, गाना शेयर करेंगे, तो नेचर की कुछ इस तरीके की आवाजें हमें सुनाई देगी। तो ये हमारे विजुअलाइजेशन है, नेचर इज मिसिंग अस, नेचर इज मिसिंग टॉकिंग टू अस। नेचर बोल रहे कि आप लोग मेरी सुनी नहीं रही हो। तो थोड़ा सा विरह पीस सुन लेंगे आज के कंक्लूडिंग पीस। Thank you.
Srikanth Srinivasan on the guitars, Raman Iyer on the mandolin, and ये thank you all of you अपना समय निकाल के छोटी सी कहानी थोड़ी सी म्यूजिक सुनने के लिए जो आए और ये possible हुआ. Thank you so much, UNICEF India, not just for giving me an opportunity, giving us an opportunity to present what we have to say, but for this fantastic initiative of taking up climate change and nature. वो कितना important है हमको समझ नहीं आता है बिल्कुल, लेकिन बहुत important है. तो climate change को पकड़ के Children's Day के through आप सबको stories और music बहुत अलग अलग artists से लेके आ रहे हैं. UNICEF India, thank you so much. And to this fabulous young team जो इसको possible कर रहे हैं, Indian Music Group और Social Service League, Xavier's College, मुंबई से उनकी सारे टीम को हमारे तरफ से थैंक यू. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है, हम दोनों अच्छे लग रहे हैं, तो इसका श्रेय जाता है पृथ्वी को. मुंबई पृथ्वी, थैंक यू फॉर ऑल योर लव एंड सपोर्ट एंड फॉर ब्रिंगिंग दिस वीडियो टू ऑल ऑफ यू. तो श्रीकांत श्रीनिवासन, रमन अय्यर, आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए. बस गूगल कर लीजिए, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जिधर चाहे हमारे पीछे पीछे आप आते रहो, हम आपको साथ लेके चलते रहे. आप हमारे पीछे नहीं आओगे, आप जैसे आप दिख गए, आप फॉलो कर रहे हैं, तो हम आपको हमारे साथ खींच के चले जाएंगे. तो आप हमारे साथ चलते रहिए हमारे म्यूजिकल जर्नी में, हमारे स्टोरीज पे. इंस्टाग्राम रमन अय्यर, इंस्टाग्राम श्रीकांत श्रीनिवासन सर्च कर लीजिए. इनका एक्चुअली बहुत खूबसूरत सा हैंडल है, स्केयर क्रो श्रिक करके, तो बस श्रीकांत श्रीनिवासन ढूंढ लीजिए, मिल जाएंगे इंस्टाग्राम में, फेसबुक में, सब जगह. यूनिसेफ इंडिया के साथ प्लीज जुड़े रहिए, एंड इंडियन म्यूजिक ग्रुप फ्रॉम सेंट जेवियर्स कॉलेज एंड सोशल सर्विस लीग एंड पृथ्वी, have a great, great evening and see you all very soon. Thank you. With that, we come to an end of an enthralling and mesmerizing bit by Raman Iyer and Srikanth Srinivasan. It was indeed insightful that we explored such an interesting and insightful tour of food and its roots, accompanied by the touch of music. We thank them to a wonderful musical evening and hope that they are associated with IMG years to come. Thank you everyone for joining us in celebrating the World Children's Day today. We at the Social Service League have always strived to work towards socially relevant issues and the upliftment of underprivileged individuals. Our new initiative, called as the Rural Education Project, aims to bridge the gap between the rural and the urban schools through innovative forms of digitized learning. We have been able to identify two villages near Mumbai where students' access to education has been severely affected due to the ongoing pandemic. Our aim through this project is therefore to provide books, stationery, and to set up digital framework to help them get up to speed after the 8-month schooling lapse. So we request you all to please support our initiative by making your contributions via GPay or Paytm on the number that's displayed on your screen. You all can get in touch with us through this number or through our other social media handles to know more about this initiative. Your smallest contribution is going to be of great value to us. Thank you. We also thank everyone who joined us today for this concert, and we hope that you would continue supporting us in future as well. Please do connect with us on our social media platforms, subscribe to our YouTube channel to be notified of all our events coming up in future. Thank you and namaste.